ये लेह लद्दाख कभी मत जाना भाई। दोस्तों ने ऐसा भौकाल बनाया था लद्दाख का कि गिरते पड़ते हम भी पहुंच गए। मगर पहुंचे तो दिखा क्या, मुर्दा पहाड़ चारों तरफ, पेड़ पौधे छोड़ो घास तक नहीं नजर आ रही थी। ऐसा लग रहा था चारों तरफ कंस्ट्रक्शन चल रहा है, गिट्टी मोरंग डली है हर जगह। ऊपर से सूखी वाली सर्दी, ऑक्सीजन की भयंकर कमी। 10 कदम चलने पर सांस फूल रही थी। खारदुंगला, नुब्रा वैली, पैंगोंग, हर जगह हर रोड पर धूल उड़ रही थी। खाने को बस मैगी मिल रही थी। बाइक वाले धूल फांकते हुए जाने कौन सा एडवेंचर कर रहे थे।